अहमदाबाद से मुंबई में 2 घंटे। भारत के पहले बुलेट ट्रेन पर 10 अंक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके जापानी समकक्ष शिंजो आबे, जो आज 2 दिवसीय यात्रा के लिए आ रहे हैं, नए अहमदाबाद में भारत की पहली बुलेट ट्रेन पर काम शुरू कर दिया। एक पहली रेल लिंक के लिए बुलेट ट्रेन की लागत 1.10 लाख करोड़ रुपए होने का अनुमान है। जापान 50% से अधिक की चुकौती के साथ 0.1% की ब्याज दर पर नर्म ऋण में पूरी परियोजना का 81% निधि देगा। तो नई ट्रेन में प्रधानमंत्री मोदी के गृह राज्य गुजरात और मुंबई वित्तीय राजधानी के बीच 750 यात्रियों को ले जाया जा सकता है एक दिन में। यह 70 अहमदाबाद मुंबई की छांटें कर देगा। 3 यह प्रति घंटे 250 किलोमीटर प्रति घंटे की औसत गति पर चलने की उम्मीद है, जो कि प्रतिदिन लगभग 320 किलोमीटर प्रति घंटा की गति के साथ साथ भारत में सबसे तेज ट्रेन की अधिकतम गति से 2 गुने अधिक है। 508 किलोमीटर लंबी दूरी के मार्ग में 92% मार्गों को ऊंचा किया जाएगा। सुरंग में 6% और शेष 2% भूमि पर होगा। 5 हाई स्पीड ट्रेन 21 किलोमीटर की देश की सबसे बड़ी सुरंग के माध्यम से भी गुजरती है, जिसमें से 7 किमी समुद्र के नीचे होगी। 6 मार्ग के 460 किलोमीटर से अधिक ऊंचा ट्रैक पर होगा। सुरंग के अंदर 27 किलोमीटर और जमीन पर शेष 13 किलोमीटर। 7 पहले बुलेट ट्रेन से 5 साल से कम समय में चलने की उम्मीद है। नई रेल मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि यह ट्रेन 15 अगस्त 2022 को मुंबई और अहमदाबाद के बीच चल रही है, जब भारत ने 75 साल की आजादी पूरी की थी। 8 बुलेट ट्रेन मुंबई और अहमदाबाद से कुल 12 स्टेशनों के साथ जुड़ जाएगी। 9 यात्रा का समय 8 घंटे से कम 3 घंटे तक घटाया जाएगा यदि यह सभी स्टेशनों पर बंद हो जाता है, और यदि यह केवल 4 पर बंद हो जाता है तो करीब 2 घंटे। 10 इस लिंक के 351 किलोमीटर का एक बड़ा हिस्सा गुजरात के माध्यम से और 156 किलोमीटर महाराष्ट्र के माध्यम से चला जाएगा। कितने की है बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट, जाने 7 बातें। बुलेट ट्रेन मुंबई अहमदाबाद के बीच इसकी शुरुआत हो रही है। इसे अहमदाबाद के बीच पहली बुलेट ट्रेन चलेगी। लागत 1.10 लाख करोड़ रुपये, 88,000 करोड़ रुपये जापान सरकार 0.1% के रेट पर मिलेगा, जिसे बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट की कुल लागत 1 है। इसके लिए 88,000 कर्ज के रूप में देगी। यह कर्ज 0. इसे 50 साल में चुकाना होगा। इस परियोजना क्षेत्र में 24,000 रोजगार पैदा होंगे। 5 से यहाँ आएंगी और बाकी ट्रेनें भारत से मेक इन इंडिया को और ताकत मिलेगी, क्योंकि भाग बनेंगे। टेक्नोलॉजी का ट्रांसफर भी नारे औद्योगिक विकास होगा, जिससे दूसरे आएगी। पहली बुलेट ट्रेन मुंबई से अहमदाबाद की है। ट्रेन 508 किलोमीटर का फासला तय समय में यह दूरी तय करने में 7 सेकंड। ट्रेन की रफ्तार 320 किलोमीटर घंटे। बुलेट ट्रेन बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स से शुरू वापी, बिलीमोरा, सूरत, भरूच, बड़ौदा रास्ते साबरमती पहुंचेगी। इनमें से विरार और बोईसर ही महाराष्ट्र, ठाणे और वसई के बीच 7 किलोमीटर संबंध। रिपोर्ट के मुताबिक अगले 6 ऋण 8 महीने बुलेट ट्रेन का एक मॉडल भी अहमदाबाद